गाइस, कैसे हैं आप सब। आपका स्वागत है प्रियाज किचन एंड ब्यूटी एंड हेल्दी टिप्स में। यहाँ मैं आपको आज ड्राई कफ के लिए एक फॉर्मूला, एक रेमेडी बताने जा रही हूँ, जो कि घरेलू नुस्खा भी हम कहते हैं जिसे। तो सबसे पहले मैंने लिया है शहद। उसके बाद मैंने थोड़ा सा अदरक जो है वो मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। उसके बाद मैंने लिया है ये पुदीना है। मैंने इस डब्बी को खाली हो गई थी तो इसमें मैंने सुखा के रख लिया पुदीना, और 1 कप हमने पानी लिया है। तो ये 2 तरीक़ों से बनाया जाता है। जो आज मैं आपको एक पहला तरीका बताऊंगी, जिसमें कि मैं सिर्फ इसको बॉईल करके इन चारों का जो है असर उसमें निकालूंगी। और दूसरा एक होता है जिसमें हम 4 गुना पानी लेते हैं, और जब 1 गुना पानी रह जाता है तब हम उसको सेव करके रख सकते हैं 1 वीक के लिए, एक एज ए मेडिसिन, एज ए आयुर्वेदिक मेडिसिन रो ड्राई कफ के लिए। अभी मेरे को ड्राई कफ चल रही है, सो मेरे डॉटर को भी हल्की फुल्की कभी हो जाती है, तो उसके लिए मैं आज अपने लिए एक रेमेडी बनाने जा रही हूँ जो आपके लिए भी शायद हेल्पफुल रहेगी। सो लेट्स स्टार्ट गाइस। मैंने एक पैन पर पानी चढ़ा दिया है, जिसमें मैं अभी वेट करूँगी इसके बॉयल आने तक। सो प्लीज़ इग्नोर द वॉइसेस जो पीछे आ रही हैं, आवाज़ मेरी बेटी की या कहीं और की भी। तो वेट करते हैं पानी के बॉयल आने की। वैसे ड्राई कफ के लिए लोजेंजेस भी आती हैं मार्केट में, स्ट्रेप्सिल एंड ऑल दैट, जो भी आपको अच्छी लगती है आप वो ले सकते हैं। लेकिन मेरे को यू कैन सी कि बॉयल जो है वो आ रहा है, थोड़ा पानी जो है वो गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल दूँगी जो मैंने अदरक जो है वो मैंने टुकड़ों में करके रखा था, वो मैं अदरक इसमें डाल देती हूँ। अभी मैं इसमें 1 चम्मच के करीब जो मैंने पुदीना जो है वो सुखा के रखा है, तो वो मेरे कई कामों में आता है। सो भी एज ए घरेलू नुस्खे के लिए मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। सो देखिए ये बॉयल आने लग गया है, तो इन दोनों चीज़ों को भी हमने अच्छी तरह बॉयल जो है कराना है। तो लगभग मैं इसको 2 मिनट तक अच्छी तरह उबालूंगी, ताकि ये हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा हो, मतलब 1 कप पूरा ना हो, थोड़ा कम हो जाए थोड़ी इसकी क्वांटिटी। मैंने फुल पे ही रखा है क्योंकि पानी इतना ज़्यादा नहीं भरा हुआ है मेरे जो पैन में। सो अगर आप इसको 4 गुना बनाते हैं, तो अगर आपने 1 वीक के लिए बनाना है सो थोड़ा सा आप इसको 4 कप हो तो 1 कप कर लीजिए। और अदरक और पुदीने की क्वांटिटी भी 4 चम्मच, या पुदीना आप 2 चम्मच डाल सकते हैं 4 कप पानी में, और जो अदरक है वो जितना मैंने डाला है 1 चम्मच के करीब डाला है, तो आप 2 चम्मच डाल दीजिए। बाकी जैसे कि आपको सूट करता है अदरक और नहीं करता है, उस हिसाब से आप थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। मुझे अदरक जो है वो सूट कर जाता है, सो मैंने अपने हिसाब से डाला है जितना मुझे चाहिए, जो कि मेरे गले को काफ़ी रिलीफ देगा। अभी मैं आपसे बात कर पा रही हूँ, लेकिन काफ़ी देर से मेरे को खांसी रुक नहीं रही थी। सो ये घरेलू नुक्ते जो होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं। हम लोग ज़्यादा दवाइयों की ओर भागते हैं, लेकिन इनका ज़्यादा बेनिफिट होता है दवाई से ज़्यादा। मैं ये नहीं कहती कि आप डॉक्टर के पास ना जाइए। अगर आपको बहुत ज़्यादा कफ है तो यू कैन गो टू द डॉक्टर, बट अगर आपको कम है तो यू कैन ट्राई दिस रेमेडी एट होम। दिस इज़ very beneficial. You can see the कलर जो है इसका वो मैं आपको दिखाती हूँ कम करके। ये देखिए मैंने गैस अब कम किया है और इसका कलर आपको दिख रहा होगा। ये पुदीने और अदरक का जो अर्क होता है या उसका जो रस होता है वो उसमें पक जाएगा अच्छी तरह से। पानी अभी बॉईल हो रहा है, सो मैं इसमें थोड़ा सा जो है वो आधा चम्मच के करीब शहद ले लूँगी, क्योंकि जो अभी थोड़ा सा गर्मी है तो मेरे को शहद वैसे भी इतना अच्छा नहीं लगता। तो मैंने सिर्फ जस्ट गले को मॉइस्चराइज़ करने और ठीक करने के लिए शहद यूज़ करना है, तो मैं इसमें आधा चम्मच ही लूँगी। और जो पानी है वो मैं जितना उबालूँगी उससे आधा लूँगी और आधा मैं दूसरा टाइम पे पीऊँगी। मैं इसको 2 टाइम करके पी लूँगी। आप डिपेंड कर सकते हैं, आप 3 टाइम भी इसको कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है इसका फ्लेवर।
सॉरी मे भी मेरी आवाज़ कम हो, लेकिन देखिए पानी जो है वो ज़्यादा गर्म है, तो मैं इसको थोड़ा, ये अभी मैं बंद कर रही हूँ। ये मैंने पूरा इसको 1 से 2 मिनट तक मैंने इसको उबाला है। अभी ये जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तभी मैं शहद में इसको डालूँगी, क्योंकि शहद की प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं वो गर्म पानी डालने से एकदम से ख़त्म हो जाती हैं। सो ये भी ध्यान रखना पड़ता है कि हम कितना वेट कर रहे हैं। उस पानी को हमने गुनगुना सा पिएंगे हम, ताकि गले को थोड़ी राहत आए। और जो शहद है, अदरक है, और वो सॉरी मेरी डॉटर बीच में बात कर रही है, वो बिल्कुल छोटी है, अभी 4 साल की नहीं हुई है, तो वो थोड़ी सी नॉटी है, सो बीच में बात कर रही है, सो इग्नोर हर वॉइस। ये पानी को मैं ठंडा होने के दूँगी अभी। जैसे कि मुझे ये अभी पीना है, तो इसलिए मैं इसको पंखे के नीचे ले आई हूँ, ताकि ये थोड़ा ठंडा हो सके, जल्दी ठंडा हो सके, थोड़ा मतलब गुनगुना हो सके। तो ये हो गया है गुनगुना लगभग, तो अभी मैं इसको शहद में मिक्स करके अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको इसमें मिक्स करके दिखाती हूँ। ये देखिए, मैं बस अभी आधा कप ही इसको पीऊँगी शहद के साथ मिक्स करके, और एक टाइम के लिए मैंने बचा लिया है। आप भी ऐसा कर सकती हैं, और आप इसे यूज़ करें, और इंस्टेंट रिलीफ आपको इससे मिलेगा, लेकिन आपको इसको एक दिन में 2 या 3 बार पीना पड़ेगा। तो अगर आपको गर्म ज़्यादा सूट नहीं करता है तो 2 बार पी लीजिए, या 1 बार, 2 बार तो कम से कम पिएंगे आप। तो अगर 2-3 दिन लगातार करें तो आपको इसमें फ़र्क लगेगा, क्योंकि ड्राई कफ के लिए होम रेमेडीज़ इज़ वेरी बेनिफिशियल। ओके, थैंक यू गाइस, एंड सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को, और ये आप इसको यूज़ करके बताइएगा आपको होम रेमेडी मेरी कैसी लगी। थैंक यू गाइस, सी यू अगेन।